Alright, good morning everybody. Welcome to my channel. So it is 11 a.m. in the morning and we are going to some beach, Vengurla beach. Okay, now this is beautiful. Alright, हम लोग 1 घंटे का राइड करके हम लोग पहुंच गए फाइनली. द बीच इज रियली वेरी ब्यूटीफुल, है ना? ब्यूटीफुल बीच. दिखाते थोड़े टाइम में. इग्नोर. और यहाँ पे बहुत साइलेंट है काफ़ी गोवा से, मतलब यहाँ पे पब्लिक है ही नहीं ज़्यादा करके. और पानी भी बहुत क्लियर. मैं तुमको थोड़ी देर में दिखाती हूँ. फिलहाल तो हम लोग थोड़ा बैठ के थोड़ा सा सांस लेंगे. पानी लिया ना किरण ने? पानी तो मिल जाएगा. हम लोग पहले बैठ के बहुत क्लियर है. सोच रहे हैं कि अंदर लेके जाए बाइक, पर देखते हैं लेके जा पाए तो ज़रूर लेके जाएंगे. फ़ोटोज़ अच्छे आएंगे काफ़ी, तो इफ़ पॉसिबल बाइक लेके जाएंगे अंदर, नहीं तो यहीं पे बैठ जाएंगे. छाव भी बहुत है वैसे तो यहाँ पे. Sorted beautiful place, beautiful beach, beautiful water, and I'm very fond of clear water, so it's kind of bluish in color. दिखाती हूँ. फिर थोड़ा बैठ के थोड़ा रेस्ट लेती हूँ. तो दिखते बग नल्ले पाण्याचे. सुनो. और सामने है ये व्यू. ये देखो. ऑलराइट, तो बाइक हमारी यहाँ पे फंस चुकी है. अभी बर्नआउट मारने के लिए ट्राई किया. बर्नआउट मारते मारते बाइक की वाट लग गई है. लोग ओ बाहुबली निकालो. सॉर्टेड. आ जाओ. की मेहनत का पूरा फायदा उठाते हुए हाँ, तू मेरे को बाहुबली के साथ पीटी उषा भी बना. जल्दी चप्पल दे.
बहुत गर्मी है रे, फोटोज निकालने बहुत दूर होने वाला है। मैं तो ये साइड लेती कि ये साइड खाली है ना। न्यू एक्सपीरियंस ऑल टुगेदर। आज तक मैंने सैंड में बाइक नहीं निकाली है, तो मैंने बाइक निकाली है यहाँ तक, और कैसे निकाली है मुझे ही पता है। मैंने कभी एक्सपीरियंस ही नहीं किया कैसे निकालते हैं, बट आई ट्राइड। किरण और अमित है वहाँ पे, दोनों दे आर हैविंग सुपर फन। ये बीच का नाम है शिरोडा बीच। वहाँ पे मेरी बाइक मैंने पार्क करी है। ओमी गया है, हम लोग बोट राइड पे जाने का सोच रहे हैं, तो ओमी गया है इंक्वायरी करने बोट राइड के लिए, बिकॉज द वाटर इज़ प्रिटी नाइस। आई डोंट नो इफ द कैमरा इज मेकिंग एनी जस्टिस, बट द वाटर इज वेरी क्लियर। दिखाती हूँ, आँख खोल नहीं पा रही हूँ मैं अभी। सो बहुत थक चुके हैं, बहुत गर्मी हो रही है, ज़्यादा देर धूप में नहीं रुक सकते। अभी जाके थोड़ा बैठेंगे वहाँ पे छाँव में। मम्मी मेरी बाइक निकाल रहा है कि फंसेगी। Okay, so we are at Savanwadi right now, and I am buying some food for my friends. I got this pedigree for Sweetie और cats के लिए ये. I wanted to buy a bowl as well, पर है नहीं उनके पास, and a bone. बस हो गया। कितना डिस्काउंट? 520 हो गया, 500 20 रुपीज़ डिस्काउंट। अंदर मार्केट में आया अभी हम लोग फ्रूट्स ले रहे हैं। ये बुक्कर जिधर देखो उधर खाते रहता है। हम लोग ये फ्रूट्स लेने वाले हैं, तो जहाँ पे हम लोग रुके हैं किरण के रिलेटिव के घर पे, वहाँ पे थोड़ा सा फ्रूट देना बनता है। कुछ स्वीट्स ले लिया, अभी फ्रूट लेंगे। सो दिस इज बेर, इट्स सो बिग। Alright, so shopping is done and we got some fruits for Kiran's relatives. It's just a way to say thanks to them. चले, bike is parked और यहाँ पे बहुत गर्दी है। See you later.
ऑलराइट, सो ठंडी बहुत बढ़ गई है। इट्स 7:30 एट नाइट और सुबह उठना है जल्दी। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो, गिव इट अ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। Shiroda.